तो मार्केट में मिल जाती है मेडिकल स्टोर में वातारी चूर्ण। क्या नाम है? वातारी चूर्ण। नाम है बात है, अगर ये बात हो जाए तो वातारी चूर्ण मार्केट में मिल जाता है। तो आसन और प्लस आपका ये उपचार है। ठीक है, चेंज करिए। अब करना है आपको धनुरासन। पीछे पैर को मोड़िए और दोनों हाथ से पकड़ लीजिए। धनुरासन कमर दर्द के लिए बहुत अच्छा। दोनों प्रकार, जैसे हाथ में पकड़ा है ऐसे पकड़ लीजिए, पंजे पकड़ लीजिए या पिंडलियां पकड़ लीजिए। इसके बाद आप जितना चेस्ट को उठा पाए, तो इसे खांसी भी नहीं आती है। खांसी फेफड़े कमजोर हो जाते हैं, तो इससे खांसी भी नहीं आती है इस आसन करने से। अभी आप कर रहे हैं धनुरासन। छोड़ दीजिए, वापस आ जाइए, अब बैठ जाइए। ये अभी आपने कमर दर्द और लीवर के लिए कुछ आसन और साथ में उपयोगी घरेलू उपचार सुना।